हाय फ्रेंड्स, हमेशा की तरह आज फिर मैं डीप डेजर्ट में मौजूद हूँ। पाकिस्तान का सूबा पंजाब, डिस्ट्रिक्ट जो है वो भावलपुर का इलाका चोलिस्तान, और चोलिस्तान का आखिरी कोना जहाँ से फिर डीप डेजर्ट शुरू हो जाता है, वहाँ पे जी गांव का टच भी है यहाँ पे और डेजर्ट भी है। ये बैकग्राउंड पे देख सकते हैं, ये एक खूबसूरत कच्चा सा घर। यहाँ मैं 2-3 दफ़ा पहले भी आ चुका हूँ, आपने मेरे चैनल पे वीडियोस भी देखी होंगी। आज फिर जी यहाँ पहुँचे हैं काफ़ी सफ़र करने के बाद, तो आज का पूरा दिन यहाँ पे स्पेंड करने वाले हैं और यहाँ 2-3 रेसिपीज़ आपके साथ शेयर की जाएंगी जो कि लाजवाब रेसिपीज़ होंगी। आपने वीडियो के साथ जुड़े रहना है और यहाँ का जो कल्चर है, यहाँ पे लोग किस तरह से सर्वाइव करते हैं, वो सारा आज की इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। वीडियो के साथ जुड़े रहिए। गांव में जितने भी घर होते हैं ना, उन सब ने जानवर रखे होते हैं। जानवरों का दूध होता है, दूध को जमाया जाता है, दही बनती है, दही से फिर एजिटेट करके मक्खन और लस्सी निकाली जाती है। तो ये गांव का जो हर घर है ना, नॉर्मल रूटीन होती है भाई उनकी, क्योंकि वो लोग आदी हो चुके होते हैं। अगर सुबह के नाश्ते में उनको लस्सी नहीं मिलती और ये जो मक्खन है, मक्खन से चोपड़ी रोटी उनको नहीं मिलती, तो उनका नाश्ता जो है वो अधूरा रह जाता है। और इन लोगों की सेहत का राज भी यही होता है, क्योंकि यहाँ पे इनकी देसी खुराक होती है, नेचुरल माहौल इनको मिलता है। तो पहला जो प्रोसेस था जी, वो फाइनली कंप्लीट हुआ। काफ़ी मेहनत भी हुई, हाथों की मेहनत से काम किया जाता है। आम बंदे को बस वीडियो देख के लगता होगा कि ये बड़ा चिल माहौल होता है, लेकिन बड़ी मेहनत होती है। तो अभी जी मक्खन हमारे पास जो है वो तैयार हो चुके हैं। नेक्स्ट हम अपनी जो 2-3 रेसिपीज़ थी मैंने आपको बताई, उसकी तरफ चलते हैं। वीडियो के साथ जुड़े रहना है। हैं? अभी जी हमारे पास है सब्ज़ी में ये गाजर। हालांकि गाजर का सीज़न जो है अभी ऑफ जा रहा है, तो मार्केट से ये बड़ी मुश्किल से मिली है। और शिमला मिर्च, आलू, और इधर जी कद्दू शरीफ,
तो ये एक रेसिपी का सामान नहीं है, ये 3 रेसिपीज़ में इस्तेमाल होगा। तो 3 रेसिपीज़ किस तरह की होंगी, क्या प्रोसेस होगा उनका, वो स्टेप बाय स्टेप आपके साथ इस वीडियो में शेयर करते जाएंगे। वीडियो के साथ जुड़े रहिए। प्याज जो थे उनको जी हमने कूड़ी डंडा के अंदर ब्रिक मैश कर लिया है, क्योंकि यहाँ पे मैं पहले भी बता चुका हूँ कि इलेक्ट्रिक की सहूलत मौजूद नहीं है। जब इलेक्ट्रिक नहीं है तो फिर ये सारी चीज़ें जो होती हैं वो देसी जुगाड़ के साथ तैयार की जाती हैं। प्याज मैश हो चुके हैं, अभी बारी आती है कद्दू शरीफ की। तो खैर हमें ये कद्दूकश मिल गया था, कद्दूकश की मदद से अभी कद्दू जो है ये देखें, इनका भी हमने ये बिल्कुल ब्रिक पेस्ट बन जाएगा। और इधर सब्ज़ मिर्च जो है इसको भी कूड़ी डंडा के अंदर ये देखिए इसका भी हम पेस्ट बना लेंगे। और इधर हमारे पास शिमला मिर्च जो है वो बड़ी काट दी गई है। जो हमारे पास ये लहसुन है वो भी तैयार है। उधर गाजर जो है वो भी काट ली गई है। तो इन सब का हमने करना क्या है आखिर, वो 3 रेसिपीज़ कौन सी हैं, उन 3 रेसिपीज़ के लिए ये सारा मटेरियल क्यों तैयार किया जा रहा है और कौन सा मटेरियल किस रेसिपी में इस्तेमाल होगा, वो सब आपके साथ इस वीडियो में शेयर करते हैं। वीडियो के साथ जुड़े रहिए।
हमारी पहली रेसिपी जो है ना राइस वाली, वो तकरीबन कंप्लीट हो चुकी है। अब जी हम आते हैं दूसरी रेसिपी की तरफ। ये है जी दूसरी रेसिपी जो हम तैयार करने जा रहे हैं, वो है सीख कबाब। तो उसके लिए जो मसाला वगैरह था वो आपके सामने ही है, आपको स्टेप बाय स्टेप सारा कुछ दिखाया। अभी ये जो सारा पेस्ट बन रहा है, सब चीज़ों को मिला के इसका क्या करना है और सीख कबाब किस तरह से हमने तैयार करना है, वो तरीक़ाकार भी आपके साथ शेयर करते हैं। वीडियो के साथ जुड़े रहिए। ये देखें जी, कद्दू जो है ना हमारे पास वो बॉयल हो चुके हैं। ये देखिए बारीक इनका बिल्कुल ये पेस्ट बन चुका है। तो अभी कद्दू की चटनी बनाई जाएगी, वो भी आपके साथ शेयर करते हैं कि उसका प्रोसेस किस तरह से है। मौसम भाई घर
आय हाय हाय, क्या ही बात है जी। ये देखें हमारे पास सीख कबाब वीआईपी और बड़े मज़ेदार, और उसी के साथ ही जो राइस हमने बनाए थे जी, गाजर शिमला मिर्च काली मिर्च में। तो अभी जी सीख कबाब का समझ लें कि सालन और चावल मिक्स करके खाएंगे तो क्या ही मज़ा आएगा। दोपहर का टाइम है, यूँ कह लें कि हमारे पास 2 रेसिपीज़ तैयार हो चुकी हैं और वो 2 रेसिपीज़ अभी बाकी हैं, वो भी आपके साथ शेयर करते हैं। माशाल्लाह जी, 1 2 3 4 5 और 6, ये जी सारे बकरे ही हैं। और इधर गांव वाले जो है ना, इनको बड़ा शौक़ होता है जानवर पालने का। ये गाय के जानवर रखते हैं, बकरियां और भेड़ें, ये 3 तरह के जानवर ज़्यादा यहाँ पे पाए जाते हैं। तो ये इनकी खिदमत कर रहे हैं। अभी देखें जैसे ये 5 3 2 5 और 1 6, ये 6 बकरे हैं, बल्कि एक बकरी है, 5 बकरे हैं। तो ये 5 बकरे जो हैं, अभी अगर एक ये बकरा है ना, इसकी हम कीमत की बात करें तो ये कम से कम 40,000 रुपये का होगा। यहाँ बकरे का आपको पता है गोश्त का कितना रेट है, और वैसे भी जो पालतू बकरे होते हैं उनकी बड़ी कीमत होती है। तो इस हिसाब से यानी कि 4-5 लाख की भी मालियत है। अभी तो छोटे छोटे हैं, अगले साल तक 1 साल बाद जब ये कुर्बानी पे बेचेंगे तो मुमकिन है कि इनका एक एक बकरा जो है वो 1.5 लाख तक फ़रोख्त हो जाए। तो यहाँ के लोग जो हैं वो पढ़े लिखे तो हैं नहीं, जॉब होल्डर नहीं है ये लोग। तो इनका जो पेशा है वो खेती बाड़ी और माल मवेशी है। या तो ये ज़मीन की काश करते हैं, फसलें उगाते हैं, यहाँ पे ज़्यादा कपास और गंदम 2 फसलें 1 साल में काश्त होती हैं, उन पे गुजारा करते हैं। या फिर ये लोग जानवर पालते हैं, जानवरों का दूध फ़रोख्त करके डेली का रोज़गार चलाते हैं। और साल बाद आप गाय या बकरियां जो होती हैं उनके बछड़े या मेमने जो होते हैं उनको फ़रोख्त करके अपनी कोई बड़ी जो ज़रूरत होती है वो पूरी कर लेते हैं। आजकल के मम्मी डैडी बच्चों में तो वो खुराक ही नहीं रही। बुज़ुर्ग माशाल्लाह 100 साल के हो गए हैं और सेहत का राज चेक करें, पैदल सफ़र करें। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है, ठीक हो सही? किडू आने पे वे माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। इतनी गर्मी है, पैदल सफ़र करने वाले कोई फर्क नहीं पौंदा। क्या आज दे नौजवान जड़े हैं वो तो थोड़ा जा सफ़र करें तो थक पाने बाद बस साह चढ़ गए सकूँ। इवें गल चौकी उम्र उसी अपनी मेरी मठेरे किराड़ वाले इस बस्ते खा जान तो मैं कि जमे हूं। क्या बात है, फिर तो पाकिस्तान बनने से पहले की आपकी पैदाइश है? 7 साल पहले जी। देखें जी, पाकिस्तान बनने से 7 साल पहले पैदा हुआ था, मतलब 1940 की पैदाइश है। और माशाल्लाह सेहत का राज आप खुद ही देख सकते हैं। वो याद है जले जंग पई ही थे, हाँ। पाकिस्तान बनया, वो याद है? उमल में नौकरी आई किदे च? बाल बट रहे
वाह, पाक इंडिया बॉर्डर पे जी इनकी नौकरी थी। फौज है चवे? हाँ मुझे दाढ़ी बड़ा लंघ गई मेरी। फौज में थे, ये देखें जी, पाकिस्तान बनने से पहले की बात है जी। ये फौज में भर्ती थे उस टाइम, फिर पाकिस्तान अलहदा हुआ, वाल मुसलमान इडे आ गए, जी मुसलमान इंडिया आ गए, हिंदू उडे चले गए। हिंदू चले गए। जंग तो याद है, जड़ी जंग पई हाँ जंग याद है। 65 दी जंग? हाँ अच्छा, क्यों जड़े वजना 65 दी जंग पई? मतलब मेरी दाढ़ी फुटी हुई है, वजन जड़ा मेरा 3.5 मण। क्या बात है, क्या बात है, माशाल्लाह। सही खुराक खवें दिया। हाँ, देसी खुराकान। 2 किलो घी, 1 किलो खीर खर्च पींदा मुझे। क्या बात है, देखें जी, 1 किलो दूध, 2 किलो घी एक ही टाइम में ये पी जाते थे। क्या बात है। रोटी है खांदा हूं बस। अल्लाह ताला आपको सेहत वाली लंबी जिंदगी अता करे। हुणी वो है खाना वाला। माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या बात है। पानी ठंडा मिलसी? हाँ बिल्कुल मिलसी, हुणे पिलाऊं तो पानी सी। जी अब बिना वादे साफ किता करो। ओए हम लोग तो यहाँ सिर्फ सैर व तफरी की हद तक आते हैं, वीडियो बनाई और चले गए, लेकिन ये कभी ख्याल नहीं आया कि भाई इन लोगों की कितनी मेहनत है। ये कच्चे घर ऐसे नहीं बन जाते और इन पे ये डिज़ाइनिंग ऐसे नहीं हो जाती। तो ये खूबसूरत कच्चे घर बाहर से आपने व्यू देख लिया, ज़रा अंदर चलते हैं, अंदर का व्यू भी देख लेते हैं कि अंदर से भी इस तरह सजावट है या नहीं। वाह, क्या ही बात है। जैसे ही आपने देखा कि बाहर का व्यू बड़ा प्यारा था, तो अंदर भी उसी तरह से ही है। एक एक चीज़ जो है इन्होंने बड़े सलीके से बड़ी मेंटेन करके रखी हुई है। यहाँ पे कोई फ़ोटोग्राफी की तस्वीरें हैं यादगार के तौर पे जी, ये इन्होंने रखी हैं फ्रेम में। और इधर ये देखें, ये माला लटकाई है बड़ी खूबसूरत अंदाज से। बेशक सादा लोग हैं, लेकिन सजावट के मामले में, खूबसूरती के मामले में अपनी मिसाल आप हैं। तो ये एक चीज़ जी इधर मुझे देखने को मिली है। ये चूड़ियाँ देखें, ये क्या ही बात है, किस तरह से इनको परोया हुआ है धागे के अंदर, और बड़ा ब्यूटीफुल डिज़ाइन बना के ये भी इधर इन्होंने दीवार के साथ लटकाया हुआ है, जो कि नुमाइश के तौर पे इस्तेमाल हो सकता है। तो यहाँ पे ये देखें, ये प्लास्टिक की जो बोतल होती है, उनकी मदद से जी ये खूबसूरत डिज़ाइनिंग बनाई है। कोई पंखा बना हुआ है, शायद इस तरह का डिज़ाइन है। बाकी छोटी मोटी जो चीज़ें हैं वो भी बड़ी इन्होंने मेंटेन करके रखी हुई हैं। और इधर जी बर्तन जो हैं, आपको पता ही है गांव के जो कच्चे घर होते हैं उनका जी ये इस तरह छत के थोड़ा सा नीचे ये इन्होंने बनाया होता है शेड, और उसके ऊपर अपने बर्तन जो होते हैं ये रख देते हैं। और बर्तनों की चमक आप खुद देख सकते हैं। बर्तन हो सकता है 5 साल पुराने हों, 10 साल पुराने हों, 20 साल पुराने हों, लेकिन इनकी चमक जो है वो आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं। ऐसा लगता है जैसे अभी इन्होंने मार्केट से ख़रीद के रखे हों। छत जो है ये बांस
लकड़ियों की बनाई हुई है, कोई सिक्योर ज़्यादा छत नहीं है। तो यहाँ से मेरे ख्याल में इसको दीमक भी लगी हुई है। बाकी बारिशों का पानी भी, ये देखें जब ज़्यादा कसीर तादाद में बारिशें होती हैं तो ये छत लीक कर जाती है। ये देखें आप, ये बारिशों का पानी जो है ये अंदर तक आता रहा है। तो इनके लिए यहाँ पे सर्वाइव करना कुछ मुश्किल भी होता है, ज़ाहिर सी बात है इस तरह। बाकी इलेक्ट्रिसिटी की सहूलत भी नहीं है। और ये लालटीन आप शायद आपने देखी हो, मैं पहले भी कुछ वीडियोस में दिखा चुका हूँ। ये पुराने ज़माने में जब, अब तो चलो काफ़ी हद तक इलेक्ट्रिसिटी आ चुकी है, तो जब ये इलेक्ट्रिसिटी की सहूलत नहीं थी, रात को रोशनी के लिए ये लालटीन का इस्तेमाल किया जाता था। इसमें मिट्टी का तेल डाला जाता था। यहाँ से देखें जी, ये इन करते हैं, यहाँ से मिट्टी का तेल डालते हैं इसके अंदर, और ये इसके ऊपर ग्लास है, शीशा लगा हुआ है। तो ये इसकी रोशनी जो है उसकी मदद से ये कमरा रोशन हो जाता था, घर रोशन हो जाता था। तो इनके पास भी इलेक्ट्रिसिटी की सहूलत नहीं है, तो अभी तक ये लालटेन इस्तेमाल कर रहे हैं। ये पुराने ज़माने की चीज़ें हैं, अब ख़त्म होती जा रही हैं, लोगों को इस चीज़ का पता ही नहीं है। बाइक वगैरह जो है यहाँ पे होंडा बाइक इस्तेमाल की जाती हैं, क्योंकि डेजर्ट का इलाका है तो छोटी मोटी बाइक जो है वो नहीं भी चला सकते। इन्होंने भी कूलर पखा रखा हुआ है, कुछ सहूलियात इनको भी मुयसर हैं। ये कूलर पखा जो है 12 वोल्ट का है, सोलर प्लेट से करंट जनरेट होता है, और ये पंखे वगैरह चला लेते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी का तो नामो निशान नहीं है। ट्रंक वगैरह पेटियाँ पड़ी हुई हैं, इनके अंदर इनके बिस्तर वगैरह और ट्रंक के अंदर इनका ज़रूरियात का जो कीमती सामान होगा वो पड़ा होगा। एक कमरा तो ये था, यहाँ से ये बाहर का व्यू है। अभी दूसरा साथ वाला कमरा भी है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि उसका व्यू जो है वो अंदर से किस तरह का होगा। तो चलें जी, अंदर इन होते हैं। तो वाह, क्या ही बात है। छत इसकी भी सेम वही लकड़ियों की मदद से बनाई है। इधर इनका जी कोई किचन का सामान जो है ज़रूरत का वो पड़ा हुआ है। हो सकता है सर्दियों के मौसम में इसको किचन के तौर पे भी इस्तेमाल करते हूँ, क्योंकि ऊपर ये छत देखें, लग रहा है कि लकड़ियों के धुएं से ये ब्लैक हो चुकी है। बाकी जी इधर देखें, क्या ही बात है। यहाँ की वुमेन जो होती हैं वो भी बड़ी मेहनती होती हैं। ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ मर्द हज़रात ही काम काज करते हैं, औरतें भी साथ साथ काम काज में हाथ बटाती रहती हैं। ये देखें, ये एक इनको चंगेरी भी बोलते हैं, छाबा भी बोलते हैं, छबी भी बोलते हैं। आपकी ज़बान में पता नहीं इसको क्या कहते होंगे, कमेंट में लाजमी बताइएगा। इसके अंदर जी रोटियाँ रखी जाती हैं। तो ये देखें अभी तैयार हो रही है, आधी तैयार हो गई है। क्या ही बात है। तो ये वुमेन खुद ही मेहनत करती हैं और बनाती हैं इस तरह की चीज़ें। बाकी यहाँ पे ये देखें पुराने ज़माने की ये चक्की जी, अब तो इलेक्ट्रिक मिल आ गई है ना, इलेक्ट्रिसिटी वाली। उससे जी गंदम के दाने जो होते हैं वो लेके जाते हैं और आटा गूंद के आटा पीस के लेके आते हैं। तो पहले ज़माने में इस तरह की सहूलियत जब नहीं हुआ करती थी, तो ये वाली मिल जो है आटे को पीसने वाली, इसके अंदर गंदम के दाने यहाँ से इन किए जाते थे। ये देखें, यहाँ से अंदर दाने डालते थे और इसको घुमाते थे ऐसे पकड़ के। बड़ी मेहनत तलब वाला ये काम होता है, बड़ी एनर्जी इस पर लगानी पड़ती है। तो फिर जी आटा जो है वो पीस लेते थे और आटे से फिर रोटियां बनाई जाती थी। तो पहले ज़माने की लाइफ कितनी मुश्किल थी, आप शायद भूल चुके होंगे इन चीज़ों को, लेकिन अभी तक भी पाकिस्तान के डेजर्ट चोलिस्तान के एरियाज़ हैं जहाँ ये चीज़ें इस्तेमाल हो रही हैं। अभी खैर यहाँ पे भी ये चक्की जो है, इससे आटा तो नहीं पीसते, बहुत पुराना दौर था ये, लेकिन दलिया वगैरह बनाना हो तो अब इस चक्की का इस्तेमाल किया जाता है। ये जी आपकी ज़बान में इसको पता नहीं क्या कहते हैं, इसको छाछ भी बोला जाता है। ये गंदम के दाने जो साफ़ करने होते हैं, अब तो लोग इलेक्ट्रिसिटी है जी, वो पंखा चला लेते हैं, उससे हवा आती है और दाने साफ़ हो जाते हैं। तो पहले ज़माने में ये चीज़ इस्तेमाल हुआ करती थी। मतलब ये अभी तक भी जो चोलिस्तान के एरियाज़ हैं उनमें ये चीज़ें जो हैं अभी तक चल रही हैं। और यहाँ से बाहर का व्यू कितना ही प्यारा है। यहाँ पे जो डिज़ाइनिंग की गई है और ये कच्ची मिट्टी जो लगाई गई है, मैं इनको दाद देता हूँ, ये इनकी बड़ी मेहनत है। और ये चीज़ें जो होती हैं मेहनत के बगैर मुमकिन नहीं है। यहाँ पे एक सोलर टार्च भी पड़ी हुई है। इलेक्ट्रिसिटी नहीं है तो फिर ज़ाहिर सी बात है इनको बंदोबस्त तो करना ही पड़ेगा। ये देखिए सोलर प्लेट्स छोटी छोटी लगी हुई हैं और इस साइड पे ये देखें बड़ा सा बल्ब लगा हुआ है, ताकि रात के टाइम अगर दूर दराज तक इनको पानी लगाना है, रोशनी चाहिए, या फिर जानवरों की देखभाल के लिए कि यहाँ पर कोई जंगली जानवर ना पास आ जाए, रोशनी चाहिए, तो फिर ये टॉर्च का इस्तेमाल किया जाता है। इसके बटन वगैरह भी इधर लगे हुए हैं, कोशिश करते हैं शायद अगर ये ऑन हो जाए। मुझे इसका आइडिया तो नहीं है ये ऑन कहाँ से होगी। तो Power on. Here car mode. ये देखें जी, क्या ही बात है। इसमें म्यूज़िक भी है, मतलब आप म्यूज़िक भी सुन सकते हैं, रोशनी भी इसकी मदद से आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये सामने कच्ची मिट्टी का भड़ोला जो है, गंदम वाला भड़ोला, अब तो वो चादर वाले शीट वाले ड्रम आ गए हैं ना, उसमें गंदम स्टोर की जाती है। तो पुराना ज़माना जो था वो ये था।
इसके अंदर ही जी गंदम स्टोर करके रख देते थे। ये गंदम स्टोरेज वाला ड्रम हुआ करता था। पास ही ये देखें तंदूर, जिसको माडोवन आप कह सकते हैं, इस पर रोटियां लगाई जाती हैं। तंदूरी रोटी आपने अक्सर देखी होगी मेरी वीडियोस में, तो ये तंदूरी बनी हुई है, तो इस पर रोटियां लगाती हैं। और अगर बैकग्राउंड की बात करते हैं आप, तो ये देखें जी, ये डेजर्ट का भी टच है इसमें और गांव का टच भी है, क्योंकि यहाँ पे फसलें काश की हुई हैं। नहरी पानी बेशक नहीं है, यहाँ पे सोलर प्लेट की मदद से टरबाइन वगैरह, ट्यूबवेल वगैरह लोग लगा के पानी की ज़रूरत पूरी करते हैं, फसलों को सराब करते हैं और काश्तकारी करते हैं। ये है जी गाँव का सिंपल माहौल। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मेहनत होती है, सफ़र करते हैं, ट्रैवल करते हैं, ताकि आपको यहाँ के लोगों का कल्चर जो है वो दिखाया जाए, क्योंकि अब एडवांस दौर आ गया है, ये चीज़ें ख़त्म होती जा रही हैं। लेकिन मेरी कोशिश यही होती है, मैं पुराने ज़माने की वही चीज़ें, वो पुराने ज़माने की जो यादें हैं वो आपके साथ शेयर करूं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आ गई है तो काइंडली इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियोज़ आप तक टाइम टू टाइम पहुँचती रहें। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। अपना ख्याल रखें, अपने घर वालों का ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।